नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अरमान और आप सभी का स्वागत है एसएससी प्रेप की एक और नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को 20 प्लस ऐसे क्वेश्चन करवाने वाला हूं जो कि आपको आने ही चाहिए। दोस्तों, अगर ये प्रश्न आप नहीं कर पा रहे हैं दोस्तों, तो आप मान के चलिए कि आपका जो रेलवे का एग्ज़ाम है, ग्रुप डी का एग्ज़ाम है और आरपीएफ का एग्ज़ाम है, वो आप क्रैक नहीं कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, आप सभी को मैं बता दूं, इन प्रश्नों को 20 प्लस ऐसे प्रश्न हैं यहाँ पर जो आप लोगों को करने हैं और उसके बाद मैं यहाँ पर आंसर बताते चलूँगा। और अगर आप इसमें से कम 15 क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं, 15 क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं, तो मान के चलिए कि आपका ग्रुप टी का एग्ज़ाम और आरपीएफ का एग्ज़ाम नहीं क्रैक होने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों, चलिए देखते हैं एक एक क्वेश्चन और आप लोग पहले खुद से सॉल्व करिएगा और अगर आंसर नहीं पता होगा तभी देखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों, चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो जो है यहाँ पर प्रश्न है, डिवाइस विच इज़ यूज्ड फॉर कन्वर्टिंग एसी इनटू डीसी इज़ कॉल्ड। तो दोस्तों, बोल रहा है कि एसी से डीसी में कन्वर्ट करने के लिए किस चीज़ का यूज़ किया जाता है, कौन सा डिवाइस का यूज़ किया जाता है दोस्तों। तो इसका आंसर है, पहले खुद करके देखिए दोस्तों और मुझे आंसर बताइए, क्या वह ट्रांसफार्मर है या रेक्टिफायर या फिर इंडक्शन कॉयल या फिर डायनेमो दोस्तों। तो इसका आंसर जो हो जा रहा है दोस्तों, वो होगा रेक्टिफायर दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। टू एन एस्ट्रोनॉट स्काई अपीयर्स, मतलब कि अंतरिक्ष यात्री को स्काई जो है, आसमान जो है, कैसा दिखाई प्रतीत होता है दोस्तों। तो एस्ट्रोनॉट आप लोगों को देखा ही होगा, फिल्मों में देखे होंगे कि एस्ट्रोनॉट को जब दिखाता है ऊपर से, तो पूरा जो स्काई है वो डार्क पूरा दिखाई पड़ता है और तारे ही तारे आसमान में दिखाई पड़ते हैं दोस्तों। तो इसका आंसर डी हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, स्पीड ऑफ द विंड इज़ मेजर्ड बाय द इंस्ट्रूमेंट, मतलब जो हवा का जो स्पीड है उसको जो किस इंस्ट्रूमेंट से मेज़र किया जाता है दोस्तों। तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों, क्या ये एल्टीमीटर है, एनीमोमीटर है, क्रोनोमीटर है या फिर डोजीमीटर है दोस्तों। तो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा एनीमोमीटर दोस्तों, क्वेश्चन आंसर बी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन वाज डिफाइंड बाय। तो ग्रेविटेशन का जो लॉ था उसे किसने डिफाइन किया था दोस्तों। तो इसका आंसर आप लोगों को पता ही होगा दोस्तों, किसको, ग्रेविटेशन को लॉ को किसने, न्यूटन ने दोस्तों डिफाइन किया था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आईसी इज इन कंप्यूटर्स स्टैंड फॉर। इन कंप्यूटर में आईसी किस का फुल फॉर्म मतलब क्या होता है दोस्तों। तो आईसी का मतलब इंटीग्रेटेड सर्किट होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एंगस्ट्रॉम मेजर्स, मतलब एंगस्ट्रॉम जो है क्या मेज़र करता है दोस्तों। क्या ये लेंथ ऑफ लाइट वेव मेजर करता है या फिर वॉल्यूम ऑफ लिक्विड्स या फिर इंटेंसिटी ऑफ लाइट या फिर इनमें से कोई नहीं दोस्तों। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये लेंथ ऑफ लाइट वेव को, जो लंबाई के जो इकाई है लाइट वेव की, उसी को दोस्तों एंगस्ट्रॉम, इसको जो इस प्रकार से दर्शाया जाता है, ये लिख के वहाँ पर जो 0 दिया जाता है इसके ऊपर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लिस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन which the eye of can see clearly without strain by the young adult with normal vision। तो आप लोगों को पता ही होगा इसका आंसर दोस्तों। इसका आंसर है 25 सेंटीमीटर, मतलब 25 सेंटीमीटर की जो दूरी है उसके नज़दीक, आँख के नज़दीक ले जाने पर किसी वस्तु को क्लियर देख सकते हैं। और उससे ज़्यादा अगर पास आ गया, मान के चलिए आपके जो वो वस्तु है आपके आँख से जो है 25 सेंटीमीटर से और पास आ गया, तो वो क्लियर दिखाई नहीं देगा, वो धुंधला दिखाई देने लगेगा। तो 25 सेंटीमीटर एटलीस्ट होना चाहिए दूरी, तो उस वहाँ से दिखाई देगा क्लियर वो वस्तु दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है, द ह्यूमन आई फॉर्म्स द इमेज ऑफ एन ऑब्जेक्ट एट इट्स, मतलब आँख जो है, मनुष्य का आँख वो अपना ऑब्जेक्ट जो है कहाँ पर बनाता है दोस्तों। तो ऑब्जेक्ट जो है हमेशा रेटिना पर बनाता है दोस्तों। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों रेटिना ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चूज़ आउट द रॉन्ग स्टेटमेंट। तो गलत स्टेटमेंट को यहाँ पर पहचानना है। तो पहला है दोस्तों, लाइक मैग्नेटिक पोल्स रिपेल ईच अदर, मतलब जो मैग्नेटिक पोल जो है, लाइक मतलब जो समान जो मैग्नेटिक पोल है, प्लस प्लस या माइनस माइनस, वो दोनों रिपेल ईच अदर, ये दोनों एक दूसरे को रिपेल करता है।
तो दोस्तों ये करेक्ट बात है कि जो प्लस प्लस है एक दूसरे को रिपेल करता है और जो माइनस माइनस है वो एक दूसरे को रिपेल करता है। नेक्स्ट ऑप्शन है कि एन इलेक्ट्रिक मोटर इज डिवाइस टू कन्वर्ट इलेक्ट्रिक एनर्जी इनटू मैकेनिकल एनर्जी। तो इलेक्ट्रिक मोटर जो होता है वो इलेक्ट्रिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में ही कन्वर्ट करता है। जो पंखा में लगा होता है इलेक्ट्रिक मोटर, वो सब जो इलेक्ट्रिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो ये भी करेक्ट है दोस्तों। थर्ड ऑप्शन है जो सी है वो है इन आवर हाउस वी रिसीव AC इलेक्ट्रिक पावर ऑफ 220 वोल्ट विद एन फ्रीक्वेंसी ऑफ 750। तो ये भी करेक्ट है। 220 वोल्ट और 750 हर्ट्ज हम लोग को घरों में जो है पावर आता है दोस्तों। तो लास्ट है तो यही इनकरेक्ट होगा दोस्तों, जो है लाइक मैग्नेट पोल अट्रैक्ट ईच अदर अनलाइक मैग्नेट पोल रिपेल ईच अदर। मतलब लाइक जो है मतलब प्लस प्लस क्या अट्रैक्ट होता है। तो जी नहीं दोस्तों, पहले ही यहाँ पर बता दिया था फर्स्ट ऑप्शन में ही कि लाइक रिपेल नहीं करता है, लाइक जो है रिपेल करता है, अट्रैक्ट नहीं करता है दोस्तों। तो इसका आंसर डी हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लार्जेस्ट करेंट प्रोड्यूसिंग डिवाइस विच कैन बी यूज्ड इन आवर हाउस एंड इंडस्ट्री। तो जो सबसे ज़्यादा करेंट प्रोड्यूसिंग डिवाइस है जो कि यूज़ होता है, क्या वो वोल्ट मीटर है या जनरेटर है या फिर गैल्वेनोमीटर है दोस्तों। तो पहले बता दूं कि वोल्ट मीटर तो करंट प्रोड्यूसिंग डिवाइस नहीं है, इससे वोल्टेज मापा जाता है दोस्तों वोल्ट मीटर से। और गैल्वेनोमीटर है, इससे दोस्तों करंट मापा जाता है। तो जो है करंट जो प्रोड्यूस करता है वो है जनरेटर दोस्तों, आप लोगों को पता ही होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा बी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विजिबल लाइट वेवलेंथ लाइज बिटवीन डैश एंड डैश। तो दोस्तों किन किन के बीच में विजिबल लाइट जो है वेवलेंथ विजिबल लाइट का रहता है दोस्तों। तो ये है दोस्तों ऑप्शन नंबर 1, 400 नैनोमीटर टू 700 नैनोमीटर के बीच जो है विजिबल लाइट का वेवलेंथ लाई करता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हु इन्वेंटेड लेज़र। तो जो लेज़र है, लेज़र लाइट जो होता है, आप लोगों ने देखा होगा लेज़र लाइट, उसको जो है इन्वेंट किसने किया था दोस्तों। तो इसका आंसर है, याद रखने की चीज़ है, इसका ऑप्शन बी हो जाएगा आंसर दोस्तों, थियोडोर मैमन। तो थियोडोर मैमन जो है कि लेजर लाइट का इन्वेंशन किया था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाइड्रोफोन इज़ एन इंस्ट्रूमेंट। हाइड्रोफोन एक इंस्ट्रूमेंट है यूज्ड फॉर रिकॉर्डिंग साउंड। तो साउंड अंडर वाटर, ओवर वाटर, अंडर ब्रिज और नॉन ऑफ दिस। तो दोस्तों हाइड्रोफोन जो है इंस्ट्रूमेंट वो है अंडर वाटर, पानी के अंदर का जो साउंड होता है उसको रिकॉर्डिंग करने के लिए हाइड्रोफोन का यूज किया जाता है। पानी के अंदर जो है स्कूबा ड्राइवर जो है वो लोग इसका यूज़ करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैट कैन फ्लाई ड्यूरिंग नाइट एंड प्रे बिकॉज। तो जो कि चमगादड़ जो है रात में ही फ्लाई मतलब उड़ते हैं रात में और प्रे करते हैं। क्यों? क्योंकि दे प्रोड्यूस अल्ट्रासोनिक एंड आर गाइडेड बाय देम। क्या अल्ट्रासोनिक वो प्रोड्यूस करते हैं और उसके द्वारा ही गाइड किए जाते हैं, या उसके द्वारा ही मतलब उड़ सकते हैं, या फिर दे प्रोड्यूस इंफ्रासोनिक वेव एंड गाइडेड बाय देम, या फिर पुपिल्स ऑफ बैट आइज आर लार्ज। क्या कि उसके पुपिल बड़े होते हैं इसीलिए उड़ पाते हैं, या नन ऑफ दिस। तो आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी कि दे प्रोड्यूस इंफ्रासोनिक वेव एंड गाइडेड बाय देम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रेड लाइट सिग्नल इज यूज्ड एज डेंजर सिग्नल बिकॉज। मतलब जो डेंजर सिग्नल है उसको लाल रंग का ही यूज़ किया जाता है, डेंजर सिग्नल को लाल से ही। क्यों? ऐसा कारण क्या है इसका दोस्तों? तो इसका कारण है दोस्तों इट स्कैटर्स लिस्ट। ये लिस्ट मतलब ये कम से कम स्कैटर होता है, या फिर इट इज़ एब्जॉर्ब्ड इन एयर, या फिर ये हवा में एब्जॉर्ब हो जाता है, या फिर थर्ड है इट प्रोड्यूस लिस्ट केमिकल रिएक्शन, या फिर नन ऑफ दिस। तो दोस्तों इसका ऑप्शन हो जाएगा सीधा ऑप्शन ए, इट स्कैटर्स लिस्ट। क्यों स्कैटर लिस्ट करता है दोस्तों? क्योंकि देखिए एक अगर प्रिज्म बनाते हैं यहाँ पर और यहाँ से वाइट लाइट को पास करते हैं दोस्तों, तो ये जो है इस प्रकार से स्कैटर होता है। और यहाँ पर जो है सबसे नीचे बैगनी वायलेट रहता है और रेड यहाँ पर रहता है। तो ये देखिए ऐसे अगर जा रहा था तो यहाँ पर जो है सबसे
ही जो है वायलेट जो है सबसे ज़्यादा स्कैटर किया और रेड जो है सीधा थोड़ा सा ही स्कैटर किया। देखिए दोस्तों यहाँ पर आ रहा, तो जो है रेड जो है सबसे कम स्कैटर करता है, इसीलिए इसको यूज़ किया जाता है एज ए डेंजर सिग्नल दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रीडिंग ग्लास इज़ ए लेंस, मतलब जो ग्लास जिससे हम लोग रीड करते हैं या फिर कोई चीज़ को देखते हैं, वो जो ग्लास है वो किस चीज़ का होता है, कौन सा लेंस का होता है दोस्तों। तो आप लोगों को पता होगा ये कॉन्वेक्स लेंस का होता है, जो कि है कन्वर्जिंग लेंस है, जो एक बिंदु पर कन्वर्ज करके हम लोगों को क्लियर जो है पिक्चर दिखाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यूनिट विच इज़ यूज फॉर मेजरमेंट ऑफ इलेक्ट्रिक पावर। तो जो है इलेक्ट्रिक पावर यानी कि शक्ति की जो इकाई है क्या है, वो है वाट दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यूनिट विच इज यूज टू मेजर द इलेक्ट्रिक पावर, ये तो हो गया है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वेट ऑफ ए मैन एट द सरफेस ऑफ द मून विल बी ओनली अबाउट डैश द वेट ऑफ द अर्थ। तो पता ही होगा आपको कि जो सरफेस ऑफ मून, अगर पृथ्वी पर किसी का वेट 60 kg है तो वो जो चांद पर चल जाके 1/6 हो जाता है, तो 1/6 करने से 10 kg हो जाएगा दोस्तों, तो 1/6 हो जाएगा, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों 1/6 यानी कि ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अपीयरेंस ऑफ बेंडिंग ऑफ स्ट्रेट रॉड विच इज पार्शियली इमर्स्ड इन वाटर इज ऑन अकाउंट ऑफ फेनोमेना। तो दोस्तों अगर एक ऐसे बचपन में आप लोगों को पढ़े होंगे कि अगर एक ग्लास में अगर पेंसिल को या रॉड को डुबा दिया जाता है इस तरह से और इसमें पानी भरा रहे, तो जो पेंसिल है वो थोड़ा सा बेंट दिखाई देता है, ऐसे आया इस तरह से बेंट हो जाता है दोस्तों, ऐसे आना चाहिए अब तो दिखाई देता है इस तरह से। तो ये जो फेनोमेना है इसका नाम है दोस्तों रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, जो कि ऑप्शन बी है। तो रिफ्रैक्शन के कारण ही, लाइट के रिफ्रैक्शन के कारण ही दोस्तों ये जो है बेंट प्रतीत होता है कोई रॉड। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लार्जेस्ट अमाउंट ऑफ एनर्जी अर्थ रिसीव फ्रॉम द सन इज़ इन द फॉर्म ऑफ, सबसे ज़्यादा अमाउंट का एनर्जी जो है जो कि सन से प्रोड्यूस होता है, अर्थ के ऊपर आता है, जो सन से सबसे ज़्यादा एनर्जी, वो कौन सा एनर्जी होता है? क्या वो इंफ्रारेड एंड हीट एनर्जी होता है, या एक्सरे होता है, या गामा रे होता है, या कोई नहीं होता है? तो दोस्तों सबसे ज़्यादा आप लोगों को पता होगा हीट एनर्जी एंड इंफ्रारेड एनर्जी, हीट एनर्जी और इंफ्रारेड एनर्जी सबसे ज़्यादा सन से अर्थ पर आता है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इन ईयर 2005 यानी कि 2005 का साल था, इज़ डिक्लेयर्ड एज द इंटरनेशनल ईयर ऑफ फिजिक्स, इंटरनेशनल ईयर ऑफ फिजिक्स घोषित किया गया था बाय द यूनाइटेड नेशंस ऑफ द इन द ऑनर ऑफ, किसके ऑनर में, जो कि 2005 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ फिजिक्स घोषित किया गया था, तो घोषित किया गया था दोस्तों। तो उसका आंसर हो जाएगा दोस्तों एल्बर्ट आइंस्टाइन के कारण, एल्बर्ट आइंस्टाइन के ऑनर में ही दोस्तों उस इंटरनेशनल ईयर ऑफ फिजिक्स 2005 को घोषित कर दिया गया था दोस्तों। तो दोस्तों आप बस इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। आप लोगों को अगर आप खुद से आंसर इसका किए होंगे, आप लोग कितना कर पाए हैं मुझे कमेंट में लिख के ज़रूर बताइए कि आप लोग को खुद से कितना इस प्रश्नों का आंसर कर पाए हैं दोस्तों। चलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।